हुजूर ने इरशाद फरमाया, कुर्ब क़यामत में जब हज़रत ईसा आएंगे, कुफर मिट जाएगा, इस्लाम का झंडा कायनात की एक एक छत के ऊपर लहरा रहा होगा। तो मैं मुझे कसम है उस रब की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, जब हज़रत ईसा ये सब कुछ कर चुके होंगे तो फिर वो मेरी कब्र पे हाज़िरी देने के लिए आएंगे और फिर मुझे या मोहम्मद कह के मुखातबत करेंगे। लोगों सुन लो, मैं कब्र से हज़रत ईसा को जवाब दूंगा, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने